जब केजरीवाल जी आए थे तो ये खुद खांसते थे, अब 5 साल में पूरी दिल्ली खांस रही है। नहीं, ऐसा नहीं है। थोड़ी सी खांसी 25% खांसी कम करिए, 25% सबकी खांसी कम करिए। मनोज तिवारी ने लोगों को लिखा है, उसमें लिखा कि 40,000 घर बनाने का काम शुरू हो गया है और ऐसे 2 लाख घर 2022 तक बनकर तैयार हो जाएंगे। जहां झुग्गी वहां मकान। मेरे को ले चलें कल मनोज तिवारी कि कहाँ मकान बना रहे हैं।